કારંજ પોલીસ દ્વારા અટકાયત કરવામાં આવી હતી પ્રવક્તા રેશમા બાનુ શેખ સાથે વાત કરતાં તેમણે જણાવ્યું હતું કે સુપ્રીમ કોર્ટના આદેશનું અમે સન્માન કરીએ છીએ પરંતુ તંત્ર જે મોટી બિલ્ડિંગ અને ઇમારતો ગેરકાયદેસર બની રહી છે તેમાં કોઈ પગલાં ભરતી નથી પરંતુ જે ધાર્મિક ઇમારતો છે તેના પર જ કાર્યવાહી કરીને નોટિસ આપવામાં આવી રહી છે

और हम आज एम एम पार्टी के सभी आगेवान और हमारे पुरानी साहब के साथ हमने आज ये धरना का प्रोग्राम करने का किया सोचा था, था लेकिन ये हमको परमिशन के नहीं होने की वजह से आज हमको मतलब बनी स्टेशन पर लाया गया है और हमारा धरना करने का मकसद ये था कि जिस तरह से धार्मिक स्थलों को तोड़ा जा रहा है ये तो बहुत ही गलत हो रहा है हम तो, हम जो ऊपर ऊपर लेवल से जो आते फैसला हुआ उसके हम हम सम्मान करते लेकिन पॉपुलेशन को तोड़ने से पहले ये सोचना चाहिए कि वह अनलीगल है या लीगल है आज यहाँ अहमदाबाद को ऐतिहासिक शहर कहा जाता है क्यों कहा जाता है कि यहाँ बरसों पुराने मस्जिद है मंदिर है सब कुछ है लेकिन इस तरह से आप अंधाधुँध तोड़ा जा रहा है ये तो बिल्कुल ही इंसानों को बिल्कुल तेज पहुँचाने वाली बातें हैं जो धार्मिक चीज़ों को तोड़ा जा रहा है मंदिर हो या मस्जिद हो हम हमेशा इस तरह के हर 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 बात में हम इसका विरोध उठाएंगे और हमेशा हमारी पूरी टीम इस तरह से आगे भी इस तरह के प्रोग्राम करके हम लोगों को इस बात पे मैसेज पहुंचाएंगे कि इस तरह से नहीं होना चाहिए और जो भी हो रहा बिल्कुल गलत है म्यूनसिपाली कॉरपोरेशन को पहले देखो कि आप बिल्डिंगें जो बन रही है अनलीगल तरीके से जो खड़ी की जा रही है पच्चीस माला तीस माला बीस माला जो भी बन रहा है लेकिन उस पर कोई एक्शन नहीं लिया जाता लेकिन जिस तरह से धार्मिक चीज़ों पे आप इस तरह से उल्टो अगर चढ़ा रहे हो तोड़ रहे हो चीज़ें बिल्कुल गलत है ऐसा नहीं होना चाहिए और हम इस पार्टी हमारी पार्टी ने इसी वजह से आज ये धरना का प्रोग्राम रखा था और इसमें हम इंशाल्लाह लोगों तक ये मैसेज पहुँचाना सब एक साथ आवाज़ उठाए और इस बात को कामयाब करें इस बात को लोगों तक पहुँचाए इसके साथ अपनी बात को आगर निती, आगर रणनीति तो आज है कि

भेद भाव की कोई बात ना हो सब मिलके इंशाल्लाह इस बात को कामयाब करेंगे तो दर्शक मित्रों आप देखो के लोकांनी धार्मिक लागणी ने अनुसरण ने और ए एम आई एम द्वारा અત્યારે જે કાના પોઝિશન કરવામાં આવે છે હવે જો આગળ જો જોંત્ર દ્વારા કોઈ કામગીરી નહી કરવામાં આવે તો બીજુ આગળ મોટું આંદોલન કરવાની મની મરાશે સાયનટ મીડિયા ઉન્ડાવા yoo n bɛ se kaara n bɛ se kaara yoo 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 n bɛ se kaara y هي چلے گی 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 هي स्काईनेट मीडिया अहमदाबाद